तो हेलो गाइस, कैसे आप सब। तो आज ही मैंने ये बैकलाइट वाला कीबोर्ड मंगाया है, जादुई कीबोर्ड। ठीक है, तो देखते हैं, इसका रिव्यू करते हैं पूरे वीडियो में। कैसे इसकी क्वालिटी है, क्या इसके फीचर्स है, क्या खास बात है इसमें बाकी कीबोर्ड से जो इसको अलग बनाता है, और क्या इसका बजट है, कितने प्राइस है, मुझे बड़ा सब देखते हैं। तो इसका जैसे देखते हुए वेट अराउंड 0.60 kg है। ठीक है, तो काफ़ी सही है, हल्का है काफ़ी। और देखते हैं आगे खोलकर इसकी वायर वो कितनी लंबी है, क्या है, क्या क्या है। ठीक है, तभी मैंने अमेज़ोन से मंगाया, जैसे कि आप देख सकते हो। तो फटाफट इसको अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या क्या मिलता है। ठीक है, तो पैकेजिंग काफ़ी सही की है। ठीक है, बिल्कुल कीबोर्ड को धक्का नहीं लगेगा, ऐसी क्या पैकेजिंग की है इन्होंने। और अंदर भी काफ़ी और भी पैकेजिंग है। ठीक है, ऊपर से बॉक्स है, अंदर से एक गुब्बारे वाला बॉक्स है, उसके अंदर होते बॉक्स है। ठीक है, तो बहुत सारे बॉक्स लगाए हुए हैं। तो ये जो प्लास्टिक कवर रहता है गुब्बारे वाला, इसको फोड़ने में काफ़ी मज़ा आता है। आपने भी कभी ना कभी फोड़ा होगा। ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है फिंगर्स। ठीक है, और क्या क्या लिखा हुआ है इस पर, तो यहाँ से नहीं दिखने लगा ठीक से, फिर भी मूनलाइट कुछ तो लिखा हुआ है, वायर्ड कीबोर्ड। ठीक है, तो देखते हैं इसकी वायर कितनी लंबी है और ओवरऑल देखते हैं इसका क्या क्या फीचर्स है। इसको भी अनबॉक्स करते हैं। तो ये निकल के आता है अपना रियल बॉक्स। ठीक है, जो अपने कीबोर्ड का बॉक्स है, ये असली बॉक्स है अपना। तो इसको फोड़ने में काफ़ी मज़ा आता है। ये बाद में फोड़ेंगे अपन बैठकर। तो इसको थोड़ा साइड रखते रखते हैं अभी। ठीक है, तो ये अपना बॉक्स, फिंगर्स। ठीक है, यहाँ पे कीबोर्ड का चित्र दिया हुआ है और यहाँ पे लिखा हुआ है वायर्ड कीबोर्ड। ठीक है, और यहाँ पे इल्यूमिनाटी कुछ तो लिखा हुआ है, बाद में पढ़ लीजिए आप। और ठीक है, और क्या क्या लिखा हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पे लिखा है मूनलाइट कीबोर्ड इल्यूमिनाटी। तो 1 ईयर वारंटी, ये काफ़ी सही है। ठीक है, तो ये काफ़ी सही है, 1 ईयर वारंटी है इसके पास। और यहाँ पे वायर्ड कीबोर्ड, हर जगह वायर्ड कीबोर्ड लिखा हुआ है। और यहाँ पे फिंगर्स लिखा हुआ है। ठीक है, और यहाँ पे लिखा हुआ है विंडोज़ प्लस मैक। ठीक है, तो दोनों के लिए चलता है, विंडोज़ हो या मैक हो, कुछ भी हो, दोनों के लिए चलता है। ये काफ़ी सही है। और यहाँ पे लोगो है, ये भी ठीक है। और यहाँ पे प्राइस दिए हुए 999। ठीक है, ये भी ठीक है। तो 999 प्राइस है, मुझे पड़ा 859 अराउंड 859 को। ठीक है, ऑनलाइन मंगाया मैंने, तो ये भी ठीक है। और यहाँ पे इन्होंने कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, आप कॉल कर सकते हो उनको, कुछ आपको कर भी आ गई है तो। और ठीक है, तो पैकेजिंग तो काफ़ी सही है। देखते हैं इसको खोलकर अंदर क्या निकलता है, क्या खाली बॉक्स देते थे। और यहाँ पे उन्होंने कुछ तो लिखा हुआ है। ठीक है, डाउनलोड का कुछ तो लिखा हुआ है। ठीक है, स्टेप्स टू डाउनलोड रुपीज़ सिंबल के। ओके, तो रुपीज़ सिंबल के भी इसमें उसको डाउनलोड का कुछ तो लिखा हुआ है। यहाँ पे लिखा हुआ है मेड इन चाइना। तो ये थोड़ा कौन से इसके मेड इन चाइना नहीं होना चाहिए था। ठीक है, फिर भी जाने दो। इस देखते हैं इसको अनबॉक्सिंग करके। तो अंदर से निकल कर आता है और एक अपना कवर। तो ये काफ़ी सही है, ये भी ठीक है। ठीक है, एक ये कवर अच्छा प्रोटेक्ट करता है कीबोर्ड को। जब भी आपका काम हो जाए तो इसको इस कवर के अंदर डाल सकते हो आप। ठीक है, और ये वायर दी हुई है। वायर में ये जो अपने पिन्स होते हैं, ठीक है, ये लगाने के, ये काफ़ी काम में आते हैं। मतलब अगर ये गुम हो जाए तो फिर वायर ऐसा किधर भी पड़ी रहती है। तो ये काफ़ी वायर को बांधने के काफ़ी काम आते हैं, तो इसको संभाल के रखिएगा। ठीक है, तो इन्होंने शायद 2 दिए हुए, एक रखता हूँ मैं बाजू को और एक है। तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी है यार वायर की भी, देख रहा है मुझे, मतलब अगर मैं महसूस कर पा रहा हूँ। ठीक है, तो इतने भी हल्की नहीं है और अच्छी लंबी वायर है, अच्छी 1 मीटर अराउंड 1.5 मीटर की होगी। और ये कुछ कागज़ पत्र है, ये पढ़ सकते हो आप बाद में। ठीक है, तो इसको साइड में रखते हैं और करते हैं अपने अनबॉक्सिंग। और पीछे भी कुछ तो लिखा हुआ है, तो ये तो अपने पास कुछ नहीं है इसमें का। और ठीक है, तो देखते हैं इसको बाद में पढ़ेंगे अपन। ठीक है, तो ये अपना कीबोर्ड निकल कर आता है। इसको ये जो कवर इसको प्रोटेक्ट करने के लिए अच्छा है। तो इसको हमेशा कवर में ही रखना जब भी आपका काम हो जाए।
बाकी धूल मिट्टी से बंद रहे, तो ये अच्छा है। और यहाँ पे फिंगर्स लोगो दिया हुआ है, यहाँ पे नाम लिखा हुआ है फिंगर्स। और यहाँ पे 2-3 लाइटें नम्स कैप्स और स्क्रॉल की, तो काफ़ी अच्छा फील आ रहा है यार। मतलब कसम से एक मस्त कीबोर्ड एकदम, काफ़ी अच्छा, टच भी एक नंबर है और अच्छा मतलब आवाज़ नहीं कर रहा है बिल्कुल कीबोर्ड। ठीक है, तो जो गेमिंग के कीबोर्ड होते हैं मैंने सुना है वो बहुत आवाज़ करते हैं, तो मेरे ख्याल से ये कीबोर्ड गेमिंग के लिए नहीं है। ठीक है, इसे मैंने कोडिंग के लिए लिया है, तो ठीक है काफ़ी अच्छा फील आ रहा है। देखते हैं इसको लैपटॉप को जोड़कर ये काम भी करता है या नहीं। यहाँ पे ये के है जिससे लाइट जलती है और बुझती है। ठीक है, तो अभी तो नहीं जलेगी क्योंकि मैंने लैपटॉप को कनेक्ट नहीं किया है। तो देखते हैं अपना जोड़कर, तो और अच्छा है यार, मतलब मस्त है, क्वालिटी एकदम अच्छी है। यहाँ पे स्टैंड भी दिया हुआ है और बाकी पीछे इतना कुछ नहीं है। मतलब इतना स्लिम भी है बहुत, इतना भी मतलब स्लिम है, इतना भी नहीं मतलब है, मतलब स्लिम है, अच्छा है, देखने में भी अच्छा है। तो देखते हैं इसको, अभी मैंने कनेक्ट कर दिया है। इसकी बैकलाइट देखते हैं कैसे फील होती है अंधेरे में। तो कनेक्ट कर लिया है, अभी लैपटॉप शुरू होने पर इसकी लाइट बुझेगी। ठीक है, अभी भी नहीं बुझी। आई थिंक मुझे बटन चालू करना पड़ेगा ये लाइट का, एक बार क्लिक करना पड़ेगा। ओके, तो देख सकते हैं गाइस ये भी मतलब क्या मस्त दिख रहा है एकदम लाइट में। ठीक है, तो अंधेरे में एकदम कीबोर्ड पे टाइपिंग करने मज़ा आ जाएंगे गाइस, एकदम बोल रहा मैं आपको, मस्त दिख रहा है एकदम, जैसे आप देख सकते हो। मतलब हर एक वर्ड आपको दिख रहा है अंधेरे में, ये काफ़ी सही है। यहाँ पे नम लॉक कैप्स लॉक की भी लाइट है नीली वाली, तो ये काफ़ी सही है यार। तो देखिए ये 859 में मतलब 900 के नीचे, 900 के नीचे एकदम अच्छा कीबोर्ड है। ठीक है, अगर आपको ग्रीन रेड ऐसे लाइट वाला लेना है, अलग अलग लाइट वाला, तो आप दूसरे भी ले सकते हैं। ठीक है, देखिए चल भी रहा है यहाँ पे, तो दूसरे लेने के आप वो ज़रा महंगे पड़ेंगे, 1000 प्लस से जाएंगे सब। ठीक है, तो ये काफ़ी बजट लैपटॉप है। यहाँ पे लाइट बंद चालू भी हो रही है, तो आप ले सकते हो। गेमिंग के लिए मैं आपको सजेस्ट नहीं करूँगा, शायद मुझे भी नहीं पता, मैं गेमिंग इतनी खेलता नहीं हूँ। ठीक है, तो गेमिंग के लिए पता नहीं, पर तो यार मैं 1 मंथ बाद फिर से रिव्यू करूँगा इसका। ठीक है, कैसा चल रहा है, कैसा है सब कुछ। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। तो 1 मंथ बाद फिर मिलते हैं इस कीबोर्ड का रिव्यू लेकर, अच्छा चल भी रहा है या नहीं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।